अब अगर आपको भी ऑफिस में नींद आती है तो ये खबर आपके लिए है। अगर आप भी चाहते हैं कि ऑफिस में सोने की भी व्यवस्था की जाए तो इस खबर को देखने के बाद हो सकता है आपके ऑफिस में भी आपके लिए अलग से बिस्तर लगा दिया जाए और खास व्यवस्था की जाए ताकि आप अपनी नींद पूरी कर सके और कंपनी को बड़ा फायदा दिलवा सके। जी हाँ, अब जिस कंपनी के कर्मचारी ऑफिस में खूब सोएंगे उनकी कंपनी को खूब फायदा होगा। तो इससे आपके बॉस भी नाराज नहीं होंगे और आपको भी सोने देंगे और आपका सपना भी अब पूरा होगा। अब अगर आप सोच रहे हैं कि हम बहकी बहकी बातें कर रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा हम खुद से नहीं कह रहे, बल्कि एक रिसर्च के बाद जो खुलासा हुआ है वो ये कहता है कि जिस ऑफिस में काम के दौरान कर्मचारी सोते हैं उस कंपनी को बड़ा फायदा होता है। तो ऐसा क्यों कहा गया है इस रिपोर्ट में, आपको आगे हम अपनी खबर में बताएंगे। मगर उसके पहले स्वागत है आपका हमारे इस खास सेगमेंट अजब गजब में, और मैं आपके साथ वंदना पांडे। तो आप सोचते होंगे कि आखिर ये कौन सा रिपोर्ट है और कौन सा खुलासा हुआ है, और क्या सच है कि अब आपको अपने ऑफिस में सोने को मिलेगा। तो आपको सब कुछ हम बताते हैं विस्तार से, लेकिन शुरुआत करते हैं पहले आपके सपने से। जी हाँ, हर किसी की ख्वाहिश होती है कि वो जहाँ काम करे वहां जैसे वो चाहता है वैसे रह सके। मतलब कि अगर वो सोचता है कि जैसे कि अगर उसे दिन में लंच के बाद नींद आती है तो उसे वहां सोने दिया जाए, उसके बॉस भी उस पर गुस्सा ना हो। तो इसको लेकर एक खबर आ रही है। अब हम आपको बता दें कि कंपनी को बड़ा फायदा होता है अगर आप अपनी कंपनी में दिन के समय सोते हैं, और अब आपके बॉस भी आपको सोने देंगे। आपके बॉस का पता नहीं, लेकिन अगर हमारे बॉस आज ये खबर देखेंगे तो हो सकता है कल से हमें भी हमारे कार्यालय में ये सुविधा प्रदान की जाए। इसलिए हमने सोचा कि भले ही नींद आ रही है लेकिन कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। तो बस बैठ गए आपके लिए ये खास अजब गजब सेगमेंट लिखने, और आज हम आपके के साथ साथ हमारे लिए भी ये खबर लिख रहे हैं ताकि हमारे बॉस भी इस रिपोर्ट पर ध्यान दें और इस खास सुविधा की शुरुआत हमारे ऑफिस में भी हो सके। खैर, मुद्दे पर आते हैं। तो डेली स्टार के एक रिपोर्ट के मुताबिक नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर के रुथ लियोंग और माइकल चिकैन का कहना है कि दिन के समय अगर कोई इंसान सोता है तो वो उसके जीवन का काफी अनमोल पल है। दोपहर के समय इंसान का शरीर थका हुआ महसूस करता है और उस वक्त उसको बहुत जोर की नींद आती है। ऐसे में अगर जो कर्मचारी दिन के वक्त सोते हैं उस वक्त अगर उनको सोने दिया जाए तो उनकी प्रोडक्टिविटी काफी ज्यादा बढ़ जाती है। वो काफी बेहतर तरीके से ऑफिस में काम करेंगे, जिससे कंपनी को बहुत ज्यादा प्रॉफिट होगा। 50 से ज्यादा लोगों पर एक रिसर्च किया गया, और ये रिसर्च खासकर कार्यालय में किया गया है, जहां से ये पता लगाया गया है कि सोने के क्या फायदे हैं। और उसके बाद वैज्ञानिकों ने यह दावा कर दिया है कि कर्मचारियों की उम्र चाहे जो भी हो, लेकिन अगर वो दिन के समय सोते हैं तो वो खुश मिजाज रहते हैं और उनके काम करने की लिमिट भी बढ़ जाती है, और बाकी बेहतर तरीके से वो किसी काम को करते हैं। आपको बता दें, भले ये रिसर्च अभी किया गया है लेकिन इस चीज को चीन ने काफी पहले समझ लिया था, और चीन में तो इसका पालन भी किया जाता है। चीन की अगर हम बात करें तो वहां काम के दौरान दिन में सोना अच्छा माना जाता है। कई बार हमने आपको खबरों से बताया भी है कि किस तरीके से चीन के कई ऐसे कंपनी हैं जिन्होंने अपने कार्यालयों में सभी कर्मचारियों के लिए एक अलग बिस्तर लगवा रखा है, जहां दिन में कम से कम 20 मिनट उन्हें सोने दिया जाता है, क्योंकि वहां ये माना जाता है कि काम के बीच जो लोग सोते हैं वो कड़ी मेहनत करते हैं। और एक बिजनेस इंसाइडर वेबसाइट के रिपोर्ट के मुताबिक ये खुलासा भी हुआ है कि चीन की एक इंटरनेट कंपनी में पिछले 6 से 7 सालों में काफी ज्यादा ग्रोथ देखने को मिला है। और इसकी वजह यही है कि उस ऑफिस में लंच के बाद कर्मचारी सोते हैं, और रात में भी ऑफिस में ही कर्मचारी सोना पसंद करते हैं। कई बार तो वो ओवर टाइम भी कर देते हैं क्योंकि उनकी नींद पूरी हुई रहती है। ऐसे में सोचिए, एक तो इस रिसर्च के बाद ये बात सामने आई है कि चीन में इसका परिणाम भी देखा जा रहा है कि वहाँ किस तरीके से लोग ज्यादा काम कर रहे हैं, किस तरीके से दिन में सोने वाले कर्मचारी ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, ज्यादा टाइम अपनी कंपनी को दे रहे हैं, जिससे उनकी बॉस भी खुश हैं और कंपनी को बड़ा फायदा भी हो रहा है। तो अब इस खबर के बाद हो सकता है भारत में भी जो कंपनियां हैं वो इस बात को समझें और इस रिसर्च पर ध्यान दें, और इस रिसर्च को सही है या गलत इस चीज को साबित करने के लिए आप इसकी शुरुआत करने के लिए इसे अपने ऑफिस में भी आजमा सकते हैं। और अगर फायदा होता है तो हमें क्रेडिट भी दे सकते हैं, क्योंकि भले रिसर्च कहीं और हुआ हो लेकिन इसकी जानकारी तो हमने ही आपको दी है। तो चलिए अपने काम पर लग जाइए और फटाफट इस खबर को शेयर कर दीजिए ताकि आप जैसे बाकी नौकरी पेशा लोग भी अपने कार्यालय में सुकून की नींद ले सकें और कंपनी को भी आगे बढ़ाएं और अपने सपने को भी पूरे करें। और अपनी राय भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बाकी फिलहाल के लिए इतना ही, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए जनता जंक्शन। कैमरे के पीछे थे पीयूष और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।